प्यारे बच्चों, देखो टेडी बियर टॉय। टेडी बियर टॉय को हिंदी में टेडी बियर खिलौना कहते हैं। ये मुलायम और प्यारा खिलौना है। ये है टेडी बियर खिलौना। प्यारे बच्चों, देखो टॉय कार टॉय। टॉय कार टॉय को हिंदी में खिलौना कार कहते हैं। ये चलने वाली छोटी कार होती है। ये है खिलौना कार। प्यारे बच्चों, देखो डॉल टॉय। डॉल टॉय को हिंदी में गुड़िया खिलौना कहते हैं। यह लड़कियों का पसंदीदा खिलौना है। ये है गुड़िया खिलौना का। प्यारे बच्चों, देखो बॉल टॉय। बॉल टॉय को हिंदी में गेंद खिलौना कहते हैं। ये खेलने के लिए उपयोग होती है। ये है गेंद खिलौना। प्यारे बच्चों, देखो रोबोट टॉय। रोबोट टॉय को हिंदी में रोबोट खिलौना कहते हैं। ये बैटरी से चलता है। ये है रोबोट खिलौना। प्यारे बच्चों, देखो ट्रेन टॉय। ट्रेन टॉय को हिंदी में ट्रेन खिलौना कहते हैं। ये पटरी पर चलती है। ये है ट्रेन खिलौना। प्यारे बच्चों, देखो हेलीकॉप्टर टॉय। हेलीकॉप्टर टॉय को हिंदी में हेलीकॉप्टर खिलौना कहते हैं। यह उड़ने वाला खिलौना है। ये है हेलीकॉप्टर खिलौना। प्यारे बच्चों, देखो एयरप्लेन टॉय। एयरप्लेन टॉय को हिंदी में हवाई जहाज खिलौना कहते हैं। यह उड़ने जैसा दिखता है। ये है हवाई जहाज खिलौना। प्यारे बच्चों, देखो पजल टॉय। पजल टॉय को हिंदी में पहेली खिलौना कहते हैं। ये दिमाग तेज करता है। ये है पहेली खिलौना। प्यारे बच्चों, देखो बिल्डिंग ब्लॉक्स टॉय। बिल्डिंग ब्लॉक्स टॉय को हिंदी में बिल्डिंग ब्लॉक्स खिलौना कहते हैं। इससे बच्चे चीजें बनाते ये हैं। है बिल्डिंग ब्लॉक्स खिलौना। प्यारे बच्चों, देखो ड्रम टॉय। ड्रम टॉय को हिंदी में ढोल खिलौना कहते हैं। यह बजाने वाला खिलौना है। ये है ढोल खिलौना। प्यारे बच्चों, देखो गिटार टॉय। गिटार टॉय को हिंदी में गिटार खिलौना कहते हैं। ये संगीत वाला खिलौना ये है। गिटार खिलौना। प्यारे बच्चों, देखो किचन सेट टॉय। किचन सेट टॉय को हिंदी में किचन सेट खिलौना कहते हैं। इससे बच्चे खाना बनाने का खेल खेलते हैं। ये है किचन सेट खिलौना। प्यारे बच्चों, देखो डॉक्टर सेट टॉय। डॉक्टर सेट टॉय को हिंदी में डॉक्टर सेट खिलौना कहते हैं। इससे बच्चे डॉक्टर बनते हैं। ये है डॉक्टर सेट खिलौना। प्यारे बच्चों, देखो रिमोट कंट्रोल कार टॉय। रिमोट कंट्रोल कार टॉय को हिंदी में रिमोट कंट्रोल कार खिलौना कहते हैं। यह रिमोट से चलती है। रिमोट कंट्रोल कार खिलौना। प्यारे बच्चों, देखो एक्शन फिगर टॉय। एक्शन फिगर टॉय को हिंदी में एक्शन फिगर खिलौना कहते हैं। यह सुपर हीरो जैसा खिलौना है। एक्शन फिगर खिलौना। प्यारे बच्चों, देखो स्पिनिंग टॉप टॉय। स्पिनिंग टॉप टॉय को हिंदी में लट्टू खिलौना कहते हैं। ये घूमने वाला खिलौना है। ये है लट्टू खिलौना। प्यारे बच्चों, देखो योयो टॉय। योयो टॉय को हिंदी में योयो खिलौना कहते हैं। ये धागे से चलता है। ये है यो-यो खिलौना। प्यारे बच्चों, देखो काइट टॉय। काइट टॉय को हिंदी में पतंग खिलौना कहते हैं। ये आसमान में उड़ती है। ये है पतंग खिलौना। प्यारे बच्चों, देखो वाटर गन टॉय। वाटर गन टॉय को हिंदी में पानी की पिचकारी खिलौना कहते हैं। ये पानी से खेलने के काम आता है। खिलौना। बच्चों, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।